आइए बनाते हैं मज़ेदार और क्लासिक हैदराबादी चिकन। तो मन की बतियां दार फुरकत तो आए उम्मीद कब काटे ना कटती अब रतियां तोरी प्रीत में सुध बुध सब बिसरी कब तक रहेगी ये बेखबरी कहे के गहा दुस्तीदा नजर कभी सुन भी तो लो हमारी बतियां आपके दर से कोई न खाली गया आपके दर से कोई न खाली गया आपके दर से कोई न खाली गया अपने दामन को